ACN Games के चोथे दिन भारतिय सूटरों का दबदबा जारी है अब इसा सिंग ने सिलवर मेडल जीता है भारतिय सूटर इसार सिंग ने 25 मीटर पिस्टल सूटिंग का सिलवर मेडल अपने नाम किया है दरसल इसा सिंग ने सांदार सूटिंग का नजारा पेस किया लेकिन वग गोल्ड मेदल से महत चंद कदम दूर रहे गई चीन की सूटर लूई रियो ने विमेंज 25 मीटर पिस्टल सूटिंग का गोल्ड मेदल जित लिया है वही भारतिय सूटर इसा सिंग ने दूसरे इस्थान हासिल कर सिल्बर मेदल जीता इससे पहले भारतिय सूटरों ने चोथे दिन का सांदार आगज किया मनु भाकर इसा सिंग और रिदम सांगवान ने दिन का पहला गोल्ड भारत की जोली में डाला मनु भाकर इसा सिंग और रिदम सांगवान ने 1769 स्कोर कर गोल्ड मेडल जीता भारतिय सूटरों ने यह मेडल 25 मीटर रैपिट फायर में अपने नाम किया वहीं इस इवेंट में चीन की टीम सिलवर मेडल मिला इस इवेंट में चीन की टीम ने 1756 स्कोर किया जबकि साउथ कोरिया टीम ने 1742 स्कोर के साथ ब्रॉण जीता इससे पहले वीमेंज 50 मीटर रैफल 3 पोजीशन में सीफत कौर ने गोल्ड मेडल जीता था सीफत कौर ने 469 स्कोर कर गोल्ड मेडल अपने नाम किया दरसल सीफत कौर ने 469 स्कोर किया जो की वर्ड डिकोर्ड है वही वीमेन्स 50 मीटर राइफल 3 पोजिशन का ब्रॉंज मेडल भी भारत की आसी चौक से ने जीता। भारतिया सूटर आसी चौक से ने 451.9 स्कोर भारत की जोली में ब्रॉंज मेडल डाल दिया। जो को ऑंज पांध अजिता स्कुलिफ दचित오्चे क्या। । आचर आसी चौकी अपूना और टो परकतर आसी प्रॉंज मेंचित टा जोड़ो I think winning medals for the country is always very very special and very close to the heart especially when you get to hear the national anthem it's really really you know the moment of tears and happiness so it was a great show, great performance and many more to come So what makes the Olympics? So definitely I have the Olympics in my mind but right now I'll be focusing on the Asian Championship which is the Kota Ivins and all I really cannot put it into words how I'm feeling because my emotions are like all over the place but I feel a prominent emotion right now I'm feeling is gratitude I'm just very very grateful for the people I have in my life the kind of comfort I have in my life and the way I perform today I'm very happy that we have such a strong team and we have a good bonding together too